वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हैशटैग मिस्टर आई एम। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो इसको प्लीज सब्सक्राइब कर लें और जो यहाँ पे बेल आइकन है ना उसको भी जरूर दबा लें ताकि आपको अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन बराबर मिलते रहें। और अगर आपने ऑलरेडी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तब तो आपको पता ही है क्या करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। माय यूट्यूब चैनल हाय गाइस, जो कि आज मैं इस बार माय फेवरेट टीम आईपीएल का जो कि टीम है मेरा मुंबई इंडियंस, जो कि आज मुंबई इंडियंस का मैं ऑर्डर किया था जो कि टी शर्ट बहुत मैं शायद था कि मैं बहुत इंतजार करता था कि मेरा कब टी शर्ट आए कि चेन्नई वाले को हरा के मैं दिखा दिया उस समय। और मैं इस गर्व से दूसरा मैच होगा चेन्नई के साथ, मैं लाइव आऊंगा इस टी शर्ट के साथ, जो कि इस टी शर्ट को शुरू करते हैं, दिखाते हैं वो टी शर्ट को क्या है खबर इसमें दिखाते हैं। ये देखिए इसको हम खोलते हैं, देखिए खोलते हैं। वाओ इधर फुल ला दिए धीरे थोड़ा। अब देखते हैं कहाँ। वाओ ये तो टी शर्ट, अब देखते हैं इसके अंदर का पूरा डालते हैं। तो खुलेगा भाई इसका हीरा। अब देखिए सैमसंग कंपनी, जो कि सैमसंग कंपनी का है। साइड करते थोड़ा इस तरह दिखाते हैं। ये देखिए वो भी मेरा बैट्समैन जो कि रोहित शर्मा, जो कि मैं बहुत इंतजार करता था रोहित शर्मा के लिए, जो कि मेरा इससे पीछे नाम लिखा है रोहित शर्मा। बहुत इंतजार था, इसी मैं सोचा भी नहीं तो रोहित शर्मा नहीं खेलेगा। अब देखिए बहुत दूर देखिए अब इसको। अब ये देखिए मुंबई इंडियंस का जो मैं फैन हूँ, मुंबई इंडियंस के बहुत 4 साल से फैन हूँ मुंबई इंडियंस के जबरदस्ती। और जाने से पहले पहन कर दिखा देते हैं पहले आप लोग को, खा देता हूँ, जो कि बहुत मैं इंतजार क्या टी शर्ट के लिए। देखिए यह जो कि रोहित शर्मा 45 नंबर जर्सी, जो कि लाइक कमेंट एंड शेयर। एक मिनट तो नया चैनल वाले आए होंगे भैया बहनों, सब्सक्राइब करना भूलिएगा। जय हिंद।